सिंपल एंड यूनिक किचन को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट रेसिपीज की वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है सिंपल एंड यूनिक किचन में। फ्रेंड्स, सर्दी जुकाम वैसे तो आम सी बीमारी है, लेकिन इसका इलाज सही तरीके और सही समय पर ना किया जाए तो यह बीमारी खतरनाक रूप ले सकती है। सर्दी जुकाम नाक और गले से शुरू होती है, लेकिन धीरे धीरे इसका प्रभाव पूरे शरीर पर पड़ने लगता है। आमतौर पर सर्दी जुकाम और खांसी एक हफ्ते तक परेशान करके रखती है। आज मैं सर्दी जुकाम के कुछ घरेलू नुस्खे बताऊंगी, जिससे कि आपको सर्दी जुकाम में बहुत ही जल्दी और तुरंत आराम मिलेगा। आपकी किचन में ही इतना सारा प्राकृतिक एवं आयुर्वेदिक सामान उपलब्ध है जो खांसी, सर्दी जुकाम एवं छींक से आपको काफी फायदा देता है। पहला उपाय, दूध और हल्दी। 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी जुकाम में तेजी से फायदा होता है। नींबू और शहद। नींबू और शहद के इस्तेमाल से सर्दी और जुकाम में फायदा होता है। 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू का रस 1 गिलास गुनगुने पानी में पीने से आपको काफी लाभ मिलेगा। तुलसी पत्ता और अदरक। तुलसी और अदरक को सर्दी जुकाम के लिए रामबाण माना जाता है। इसके सेवन से इसमें तुरंत राहत मिलता है। 1 कप गर्म पानी में तुलसी के 5-7 पत्तियां लें, उसमें अदरक के 1 टुकड़े को भी डाल दें और इसका काढ़ा बना लें। जब पानी बिल्कुल आधा रह जाए तो इसे आप धीरे धीरे करके पी लें। इलायची। इलायची सर्दी जुकाम से बचने के लिए एक प्रभावी घरेलू नुस्खा है। 3 से 5 इलायची लेकर अच्छी तरह पीस लें और इसके लेप को किसी रुमाल में लगाकर सूंघते रहें। इससे आपको सर्दी जुकाम में बहुत राहत मिलेगी। इसके अलावा आप अदरक की चाय और लहसुन का सूप भी सर्दी जुकाम में काफी फायदा देता है। आप इन सबको भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी उपाय अच्छा लगे सर्दी जुकाम में, आप उसका जरूर इस्तेमाल करें। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अपनी राय नीचे कमेंट्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।